Hello dear students and welcome back to my channel. As you know, I'm making final exam preparation videos for inter first year Arabic जिसकी playlist आपको comment section में मिल जाएगी. Do check it out. आज की हमारी वीडियो में I'm going to explain you the summary of at-tabiya nature. ये 6th prose lesson है inter first year Arabic से. So let's begin. Khalid and his family went to Ooty for their summer vacation. They went there because Ooty is a very beautiful valley in India. The weather was nice, the views were amazing, the whole family was very happy on the first day of vacation. Khalid और Khalid की फैमिली गर्मियों की छुट्टियों में ऊटी घूमने गए थे. वो वहाँ इसलिए गए थे क्योंकि ऊटी एक बहुत ही खूबसूरत वैली है इंडिया में. वैसे तो ऊटी में बहुत सारी वैलीज हैं, वो एक्चुअली में एक हिल स्टेशन है. वैली कहते हैं जब दो पहाड़ों के बीच से पानी जाता है उसको. ऊटी का मौसम बहुत ज़्यादा अच्छा था और वहाँ पर बहुत सारे खूबसूरत लैंडस्केप्स देखने को मिले जो कि बिल्कुल ही अमेजिंग थे. छुट्टियों के पहले दिन सारी फैमिली बहुत ज़्यादा खुश थी. सुबह के वक्त खालिद जल्दी उठ गया नींद से. वो बहुत खुश था और फुल ऑफ एनर्जी था. उसने अपने फादर से पूछा, वाई डू आई फील सो हैप्पी एंड एक्टिव इन दिस प्लेस? क्यों मुझे इस जगह पर इतनी खुशी महसूस होती है और मैं एकदम एक्टिव सा महसूस करने लगा हूँ. फिर उसके फादर जवाब देते हैं कि हम जिस जगह पर हैं वो बहुत ज़्यादा ग्रीन है, यानी कि यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत गार्डन्स है, बगीचे हैं, पेड़ पौधे हैं और खूबसूरत गुलाब के फूल हैं. इसी वजह से ये खूबसूरत जगह तुम्हें खुश भी रख रही है और तुम्हें एक्टिव भी. फिर उसके फादर कहते हैं कि मेरे बेटे, ये जो पेड़ पौधे हैं ये अपने अंदर जहरीली गैसेस को लेते हैं जैसे कार्बन डाइऑक्साइड एंड उसे बदलते हैं ऑक्सीजन में. इसी वजह से यहाँ पर ज़्यादा ऑक्सीजन है हमारे शहर से अगर कंपेयर किया जाए तो. ऑक्सीजन हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी है और कार्बन डाइऑक्साइड बुरा है हमारी सेहत के लिए. इसीलिए ज़रूरी है कि हम ज़्यादा पेड़ पौधों को ग्रो करें हमारे घर पर ताकि हमें ताज़ी हवा मिल सके और कम कर सके सूरज की गर्मी को. 7 दिन ऊटी जैसे खूबसूरत हरे शहर में बिताने के बाद वो हंसी खुशी अपने घर लौट जाते हैं. फिर फादर खालिद से कहते हैं कि हमें हमारा घर साफ रखना चाहिए. फिर फादर खालिद को याद दिलाते हैं हदीस कि सफाई आधा ईमान है. क्लेanलीनेस इज़ हाफ ऑफ फेथ. सफाई 2 तरह की होती है, एक होता है पर्सनल सफाई और दूसरा होता है जनरल सफाई. पर्सनल सफाई यानी कि खुद को साफ रखना, अपनी बॉडी को साफ रखना, अपने हाथ, पैर, नाक, कान और आँखों को वॉश कर कर साफ रखना. दूसरी सफाई जो है वो है जनरल सफाई. इसका मतलब ये है कि आप साफ रखो उन जगहों को जहाँ पर आप रहते हो, जैसे कि घर, गार्डन्स, सड़क. साफ सफाई बहुत ज़रूरी है ज़िंदगी के लिए. जो कुदरत है, जो नेचर है, वो हमारी मदद करती है कि हम साफ़ सुथरे, सुकून से और खुश रह सकें. हर किसी को अपना ख्याल रखना चाहिए, अपनी बॉडी का, अपने खाने का और अपने घर का. घरों को साफ़ रखना बहुत ज़रूरी है और हमें कचरा कहीं पर भी नहीं फेंकना चाहिए और खाने पीने की चीज़ों को भी ढाँप कर रखना चाहिए ताकि वो इंसेक्ट से और पोल्यूशन से सेफ रहे.